तो जैसा कि आज दिन प्रतिदिन आप सुबह शाम न्यूज में देख रहे हैं, हमने भी देखा है कि केरला के अंदर इतनी बारिश आई, इतना पानी, बाढ़ से प्रभावित इतने लोग दिन प्रतिदिन परेशान हो रहे हैं, खाने के लिए तरस रहे हैं। तो ऐसा ही आज मेरी दोनों बेटियां सारा और वैष्णवी ने अभी अभी न्यूज में देखा, और इन्होंने न्यूज में देखा तो इनके दिल से एक आवाज आई अपने आप। इन्होंने बोला कि डैडी, इतने छोटे छोटे बच्चों को खाना नहीं मिल रहा है। तो इन दोनों ने मिलके आज एक प्रण लिया है कि डैडी, हमने 3 से 4 साल में जितने भी इस गुल्लक में हमने पैसे जमा किए हैं, आज उनको हम तोड़ के आप उनको दे दो। तो मैं इन गुल्लक को आज यहाँ से तोड़ के इसमें जितने भी पैसे निकलेंगे इन सबको मैं इकट्ठा करके कुछ अपनी तरफ से मिला के सीएम फंड में रिलीफ का जो केरला में चला हुआ है उसके अंदर मैं कल जमा कराऊंगा। मेरा ये मैसेज इसलिए नहीं है कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, मेरा ये मैसेज इसलिए है कि हम इसको ज्यादा से ज्यादा वायरल करेंगे, देश में लोग में देखेंगे इसको, तो उनको शायद जैसे इन मेरी बिटिया ने आज सोचा, शायद किसी के दिल में ऐसा कुछ आए और वो भी ये चीज सोचे, तो कुछ ना कुछ उन लोगों की राहत हो सके। दोस्तों, आज उनकी बहुत बुरी कंडीशन है, तो उसमें हम छोटी सी मदद करने के लिए मुहिम उठा रहे हैं। तो सबसे पहले मैं अपनी बिटिया सारा की गुल्लक है, जो कि 3 से 4 साल से इन्होंने जो आज तक इकट्ठा किया हुआ, तो उसको आज हम तोड़ेंगे और जितना भी पैसा होगा उसमें हम जमा करेंगे। और उसके बाद मेरी दूसरी बिटिया है वैष्णवी, इनकी गुल्लक की भी जो मेहनत थी, और आज हम इसको यहाँ पे तोड़ के जितना भी पैसा दोस्तों ये होगा, मैं अप्रोक्स जहां तक मुझे आइडिया है कुछ एक तो लगभग 5-6 हजार के आसपास इन दोनों की 3 से 4 साल की मेहनत थी। तो मैं आज इसको सभी को पूरा इकट्ठा करके और कल इसको बैंक में जमा कराऊंगा अपनी तरफ से। तो थैंक यू दोस्तों, मैं आप लोगों से यही उम्मीद करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि सब लोगों तक मैसेज जाए और अपने दिल से कुछ ना कुछ उन लोगों की हेल्प हो। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।